أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم Mathematical methods for BSc and for BS honor students بسم الله الرحمن الرحيم Chapter number 5 Determinants Determinants Chapter number 5 Consider the simultaneous equations. हमारे पास दो मसवात हैं a1 x plus b1 is equal to 0, a2 x plus b2 is equal to 0. We eliminate x from equations 1 and 2. From 1, x की वैल्यू निकलेगी minus b1 over a1 put in 2. जहां जहां x है वहां वहां minus b1 over a1 put कर दें. Now, we have a2 into minus b1 over a1 plus b2 equal to 0. Now, minus a2 b1 plus a1 b2 is equal to 0. Yeah, isko a1 b2 minus a2 b1 equal to 0. Kata, this can also be written as, isko hum yun bhi likha ja sakta a1 b1 a2 b2. Kholenge to wo jayega a1 b2 minus a2 b1 and equal to 0. And a1 b1 over a2 b2 is called a determinant. Isko bhajan kya bolenge determinant. As this determinant has two rows and two columns, so it is said to be determinant of second order. भाई इसकी दो rows हैं, दो column हैं, तो इसको क्या बोलेंगे determinant of second order? भाई जिन इसको बोलेंगे determinant of second order. तो यानी के अगर हमारे पास a1x plus b1 equal to zero है, a2x plus b2 is equal to zero है, तो वहाँ से जो हमारा determinant बनेगा वो a1 b1 a2 b2 और इसकी लाइंस बिल्कुल सीधी होती हैं। Now consider an other set of simultaneous equations. Now we have three equations a1x plus b1y plus c1 equal to 0, a2x plus b2y plus c2 equal to 0, a3x plus b3y plus c3 equal to 0. इसको 1, 2, 3 कह देंगे। We eliminate x and y from these equations. We will eliminate x and y from these equations from 1 and 2. By then from 1 and 2, x over minus y over and 1 over. By x ki niche from 1 and 2, from 2, 3, pehle 2, 3 ko hal kar lein. By 2, 3 ko x nikalna ho, to isko iske saath log de de. Minus isko iske saath. Aayega b2, c3, minus b3, c2. Phir minus y into kya hoga? a2, c3, minus a3, c2. a2, c3, minus a3, c2. और भाई जब 1 की बात करेंगे तो भाई क्या होगा a2 b3 minus a3 b2 तो वी हैव a2 b3 minus a3 b2 तो यहां से इसको इधर क्रॉस कर दें तो x बराबर होगा b2 c3 minus b3 c2 ओवर भाई जन क्या होगा a2 b3 minus a3 b2 इसको इसके साथ मल्टीप्लाई कर देना नाउ y is equal to इसको इधर क्रॉस कर दें तो आएगा a2 c3 minus a3 c2 ओवर भाई जन क्या कर दी माइनस ओवर आएगा a2 b3 minus a3 b1 b2 विद नेगेटिव साइन पुट इन 1 इन दो इन x और y को अब 1 में पुट कर दीजिए भाई इन वैल्यूज को कहां पुट कर दें जहां जहां x होगा आई पुट दिस जहां पे y होगा आई पुट दिस नो वी हैव a1 आगे आएगा b2 c3 minus b3 c2 ओवर भाई जन a2 b3 minus a3 b2 minus b1 a2 c3 minus a3 c2 over by then a2 b3 minus a3 b2 plus c1 equal to 0. Now LCM से multiply कर दिया हमने. So I get a1 into b2 c3 minus b3 c2 minus b1 होगा a2 c3 minus a3 c2 plus c1 क्या होगा a2 b3 minus a3 b2 equal to 0. कहते हैं this can also be written, इसको यूँ लिखना, determinants, a1, b1, c1, a2, b2, c3, a3, b3, c3, equal to 0, भाई इसको खोल लेंगे ना, ये क्या है, इसको बंद करेंगे, क्योंकि a1 into क्या होगा, b2, c3, minus b3, c2, फिर minus, पहला positive फिर negative, minus b1 क्या होगा, into होगा a2, c3, minus a3, c2, plus होगा c1, a आएगा a2, b3, minus a3, b2, equal to 0, It is a determinant of order 3. Your determinant is called here because it has three rows and three columns. By iske teen rows and three columns. By iske teen rows and three
कॉल हम से जी। नाउ प्रॉपर्टीज ऑफ डिटरमिनेंट्स, भैया प्रॉपर्टीज ऑफ डिटरमिनेंट्स बहुत मशहूर है। नंबर वन, द वैल्यू ऑफ द डिटरमिनेंट इज द सेम एज दैट ऑफ इट्स ट्रांसपोज। भाई एक किसी वैल्यू ऑफ डिटरमिनेंट वो सेम होगा, अगर हम उसका ट्रांसपोज भी लेंगे तो ट्रांसपोज से उसकी वैल्यू के ऊपर कोई फर्क नहीं पड़ता। अगर हमारे पास कोई डिटरमिनेंट है उसको ओपन करें या उसका ट्रांसपोज लेके ओपन करें, दोनों की वैल्यू क्योंकि सेम होगी। द वैल्यू ऑफ द डिटरमिनेंट इज द सेम एज दैट ऑफ इट्स ट्रांसपोज, भाई जो डिटरमिनेंट की वैल्यू होगी वो इसके ट्रांसपोज की वैल्यू होगी। द वैल्यू ऑफ द डिटरमिनेंट इज द सेम एज दैट ऑफ इट्स ट्रांसपोज। नंबर टू, इफ वी इंटरचेंज एनी टू कंजेक्टिव रोज आर कॉलम्स देन साइन ऑफ द डिटरमिनेंट इज सेम। कहता है इफ वी इंटरचेंज एनी टू कंजेक्टिव, कंजेक्टिव का मतलब बिल्कुल साथ साथ वाली, दो रोज को या दो कॉलम को इंटरचेंज करेंगे साइन क्या होगी चेंज हो जाएगी, अगर प्लस होगा तो नेगेटिव हो जाएगा, अगर नेगेटिव होगा तो प्लस हो जाएगा। इफ वी इंटरचेंज एनी टू कंजेक्टिव रोज आर कॉलम देन साइन ऑफ द डिटरमिनेंट इज चेंज। जी थर्ड प्रॉपर्टी, इफ एनी टू रोज आर कॉलम ऑफ अ डिटरमिनेंट इज पास्ड ओवर एम पैरेलल रोज आर कॉलम्स देन इट्स वैल्यू इज मल्टीप्लाइड बाय माइनस वन की ताकत एम। भाई देखें कंजेक्टिव के लिए जब दो रोज को या दो कंजेक्टिव रोज को या कॉलम्स को इंटरचेंज करेंगे तो साइन चेंज हो जाएगी। इफ एनी टू रोज आर कॉलम्स ऑफ अ डिटरमिनेंट इज पास्ड ओवर, भाई दो रोज को या दो कॉलम्स को जो कंजेक्टिव नहीं उनको जब इंटरचेंज करेंगे ओवर एम रो एम पैरेलल रोज, भाई एम रोज से या एम कॉलम से, देन इट्स वैल्यू इज मल्टीप्लाइड बाय माइनस वन की पावर एम, भाई उसकी जो वैल्यू को माइनस वन की पावर एम से जरूर देते हैं। अगर आपने दो रोज को ओवर किया, दो रोज को भैया क्रॉस करके आपने इंटरचेंज किया या तीन रोज को छोड़ के इंटरचेंज किया तो ये है कि मंथ वन की पावर उतनी रोज, जैसे एम रोज छोड़ी है तो मंथ वन की पावर एम से मल्टीप्लाई कर दी। इफ टू रोज आर कॉलम ऑफ डिटरमिनेंट आर आइडेंटिकल, अगर दो रोज या कॉलम आइडेंटिकल यानी कि सेम हो देन वैल्यू ऑफ द डिटरमिनेंट इज जीरो, भाई उसकी वैल्यू का होगी जीरो। अगर दो रोज या दो कॉलम एक जैसे हो तो भाई वैल्यू क्या होगी जीरो जी, अगर दो रोज या दो कॉलम एक जैसे हो तो वैल्यू क्या होगी जीरो जी, भाई अगर दो रोज या दो कॉलम एक जैसे हो तो वैल्यू क्या होगी जीरो जी। इफ टू रोज, अगर दो रोज या दो कॉलम्स, भाई अगर दो रोज या दो कॉलम्स आर आइडेंटिकल या सेम हो देन वैल्यू ऑफ द डिटरमिनेंट इज जीरो, भाई वैल्यू ऑफ डिटरमिनेंट क्या होगी जीरो जी। इफ अ डिटरमिनेंट इज मल्टीप्लाइड बाई ए नॉन जीरो स्केलर नंबर देन एनी वन रो आर कॉलम विल बी मल्टीप्लाइड बाई दैट स्केलर, भाई मैट्रिक्स में जब कोई स्केलर जरब खाता था तो वो सारे एलिमेंट के साथ जरब खाता था, डिटरमिनेंट में जब हम किसी स्केलर को जरब देंगे तो किसी एक रो के सारे एलिमेंट के साथ या किसी कॉलम के सारे एक एलिमेंट के साथ जरब खाएगा, सिर्फ एक रो को या एक कॉलम को हम टच करेंगे। इफ अ डिटरमिनेंट इज मल्टीप्लाइड बाई ए नॉन जीरो स्केलर के, अगर हमने किसी डिटरमिनेंट को नॉन जीरो स्केलर से जरूर दिया देन एनी वन रो सिर्फ एक रो या कॉलम विल बी मल्टीप्लाइड बाय दैट स्केलर, भैया उसको स्केलर से जरूर दे देंगे। इफ ईच एलिमेंट ऑफ ए रो और कॉलम इज द सम ऑफ टू टर्म्स, इफ ईच एलिमेंट ऑफ ए रो और कॉलम इज द सम ऑफ टू टर्म्स देन डिटरमिनेंट कैन बी एक्सप्रेस्ड एज अ सम ऑफ टू डिटरमिनेंट एज शोन, अगर एक रो के या एक कॉलम के एलिमेंट सम की शक्ल में है डबल हैं तो आप उसको दो डिटरमिनेंट्स में कन्वर्ट कर सकते हैं, दो डिटरमिनेंट्स में कन्वर्ट कर सकते हैं जी। ये हमारे पास है ए वन ए टू ए थ्री बी वन प्लस सी वन बी टू प्लस सी टू बी थ्री प्लस सी थ्री डी वन डी टू डी थ्री, तो भाई जिन क्या बनेगा ये पहली में बी वन बी टू बी थ्री और दूसरी में सी वन सी टू सी थ्री आ जाएगा जी। एक डिटरमिनेंट के दो डिटरमिनेंट बन जाएंगे, एक डिटरमिनेंट के दो डिटरमिनेंट बन जाएंगे, ये दोनों का सेम होगा, ए और पहली और तीसरा कॉलम सेम होगा, सिर्फ जो एक में बी वन बी टू बी थ्री आएगा एक में सी वन सी टू सी थ्री आएगा। इफ ऑल द एलिमेंट्स ऑफ एनी रो आर कॉलम ऑफ ए डिटरमिनेंट आर जीरो, अगर एक रो के या एक कॉलम के सारे एलिमेंट जीरो हो देन वैल्यू ऑफ द डिटरमिनेंट विल बी जीरो, भाई उसकी वैल्यू ऑफ डिटरमिनेंट क्या होगी जीरो जी, भाई जन वैल्यू ऑफ डिटरमिनेंट क्या होगी जीरो होगी जी, वैल्यू ऑफ डिटरमिनेंट क्या होगी जी जी। भाई इफ ऑल द एलिमेंट्स ऑफ ए रो आर कॉलम
आर ऑफ अ डिटरमिनेंट आर जीरो, अगर एक रो के या एक कॉलम के सारे एलिमेंट जीरो तो खोलने की जरूरत कोई नहीं, उसकी वैल्यू का भी जीरो होगी। जी इनवर्स ऑफ ए स्क्वायर मैट्रिक्स, इनवर्स ऑफ ए जी स्क्वायर मैट्रिक्स, इफ ए इज ए नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स ऑफ ऑर्डर एन, ए नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स है ऑर्डर एन, इफ ए इज ए नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स ऑफ ऑर्डर एन, इनके नॉन सिंगुलर का मतलब डिटरमिनेंट जीरो नहीं है और ऑर्डर एन का मतलब इसमें एन रोज एंड कॉलम है, देन इनवर्स ऑफ ए विल बी डिनोटेड बाय, ए इनवर्स का फार्मूला का एडजॉइंट ऑफ ए ओवर ए डिटरमिनेंट, ए इनवर्स का फार्मूला का एडजॉइंट ऑफ ए ओवर ए डिटरमिनेंट, भाई ए इनवर्स का फार्मूला का एडजॉइंट ऑफ ए ओवर ए डिटरमिनेंट, भाई ए नॉन सिंगुलर होनी चाहिए और स्क्वायर होनी चाहिए, ए नॉन सिंगुलर हो और स्क्वायर हो देन इनवर्स का फार्मूला का ए इनवर्स बराबर है एडजॉइंट ऑफ ए ओवर ए डिटरमिनेंट। जी क्वेश्चन है फाइंड द वैल्यू ऑफ द फॉलोइंग डिटरमिनेंट, हमारे पास है डिटरमिनेंट 1, 0, 2, 3, 4, 5, 5, 6, 7, भाई आपके पास ये है तो आपने क्या करना है ऑपरेट इसको छोटा करना, ऑपरेट C3 माइनस 2 टाइम ऑफ C1, भाई इस कॉलम को माइनस 2 से मल्टीप्लाई करके इसमें जमा कर दें ताकि एक रो के सारे एलिमेंट जीरो बन जाए, भाई आपने क्या C3 माइनस 2 C1 का मतलब है पहले कॉलम को माइनस 2 से मल्टीप्लाई करें, पहले कॉलम को माइनस 2 से और तीसरे कॉलम में जमा कर दें, ना एक्सपेंड फ्रॉम R1, एक्सपेंड फ्रॉम R1 करेंगे तो भाई 1 × का ये वाला डिटरमिनेंट, अब इसको खोलना हो तो भाई क्या होगा इसको इसके साथ फिर माइनस करके इसको इसके साथ तो आएगा -6, पहले आएगा -12 फिर माइनस करेंगे तो प्लस हो जाएगा +6 तो -6 आंसर। नाउ हमारे पास ये है, आप इसको डायरेक्ट भी खोल सकते हैं जी, वी हैव, अब आपने क्या किया भजन यहाँ पे 1 बना के इधर इधर 0 कर लीजिए, भाई एक रो को या एक कॉलम को एक एलिमेंट को आपने 1 फिक्स करके एक एलिमेंट को या एक कॉलम को 1 फिक्स करके ठीक है जी उसके ऊपर नीचे ये दाएं बाएं 0 कर दिया। अच्छा भाई जन जिस मर्जी तरीके से खोलें, अगर इसका आंसर -6 है ना तो जोन सा मर्जी मेथड अडॉप्ट करें आंसर -6 ही होगा, ये नहीं होगा कि मेथड चेंज करने से या आंसर के ऊपर फर्क पड़ जाए। नाउ ऑपरेट C2 प्लस C3, C1 माइनस 2 टाइम ऑफ C3, भाई इस कॉलम को आपने इसमें जमा कर दिया, तीसरे कॉलम को दूसरे कॉलम में जमा कर दी, इसको -2 से मल्टीप्लाई करके पहले कॉलम में जमा कर दिया ताकि यहाँ पे 0 आ जाए, इधर भी फर्क पड़ेगा, नॉ एक्सपेंड फ्रॉम R1 0 -0 +1 तो भाई ये आएगा जी, इसको खोलेंगे इसको इसके साथ आएगा -15 फिर माइनस करके इसको इसके साथ तो भैया +42 योर आंसर इज 27। नाउ वी हैव 4x4 ऑर्डर, भाई 4x4 ऑर्डर, अब भाई 4x4 ऑर्डर को डायरेक्ट भी खोला जा सकता है लेकिन उसमें गलती के चांसेस ज्यादा हैं भाई, उसमें गलती के चांसेस ज्यादा हैं जी ठीक है जी। तो ये है कि हम जो है ना एक ऐसा जो है ना वो एक इसको ऑपरेशन लगा के ना 4x4 को 3x3 में कन्वर्ट कर लेंगे, भाई ऑर्डर 4 को हम ऑर्डर 3 में कन्वर्ट कर लें ताकि थोड़ी सी आसानी हो जाए। तो आपने C2 में से माइनस कर दिया C1, भाई यहाँ पे 1 बना लेते हैं ना, तो C2 माइनस C1 का मतलब है दूसरे कॉलम में से पहला कॉलम निकाल दिया या पहले कॉलम को माइनस से मल्टीप्लाई करके आपने दूसरे कॉलम में जमा कर दिया, अब C3 में आपने जमा कर दिया C2 और C1, भाई आपने C3 में ये तीसरे कॉलम में C1 जमा कर दिया, पहला कॉलम जमा कर दिया, फिर C4 में माइनस कर दें 2 टाइम ऑफ C1, भाई पहले कॉलम को -2 से मल्टीप्लाई करके आप क्या करें जी चौथे कॉलम में जमा कर दें जी, या पहले कॉलम को 2 से मल्टीप्लाई करके चौथे कॉलम में से तफरीक कर दें, एक ही बात है भाई। नो वी हैव, हमारे पास ये आ जाएगा, अब यहाँ पे 1 है तो इधर इधर 0 कर लेंगे ताकि मैक्सिमम 0 आ जाएंगे ना तो जरा उसको ऑपरेट करना, तो भाई क्या करें C1 में से -2 टाइम ऑफ C2, भाई दूसरे कॉलम को -2 से मल्टीप्लाई करके पहले कॉलम में जमा कर दें, भाई दूसरे कॉलम को -2 से मल्टीप्लाई करके पहले कॉलम में जमा कर दें, भाई C1 -2 C2 का मतलब है दूसरे कॉलम को 2 से मल्टीप्लाई पहले कॉलम में जमा किया तो भाई जी आ गया। नाउ हमारे पास यहाँ पे 1 ये 1 आ गया बाकी दाएं बाएं 0, एक्सपेंड फ्रॉम R1, भैया पहली रो से आपने एक्सपेंड किया, पहली रो से आपने क्या किया जी एक्सपेंड किया, तो भाई जनता देखें ये 0 फिर -1 और भैया वो 1 के ऊपर नीचे दाएं बाएं छोड़ दें तो वी गेट दिस, भाई 1 के ऊपर नीचे दाएं बाएं छोड़ देंगे ना, देखें 1 के ऊपर नीचे दाएं बाएं छोड़ दें वी हैव दिस शेप, तो बाकी आपने लिख लीजिए ना बाहर माइनस है जी।
Now, مزید اس کو سمپلیفائی کرنے کے لیے آپ نے یہاں پہ جو ہے نا وہ کہہ لیں ون بنانا ہے تو آپ نے سی ون میں جمع کر دیا تھری سی تھری جی بھائی اس کو تین سے ضرب دے کے اس میں جمع کرتے ہیں سی ون میں جمع کر دیں تھری سی تھری جی اور سی ٹو میں جمع کر دیں سی تھری جی بھائی سی ون میں جمع کر دیں تھری ٹائم اور سی تھری جی اور سی ٹو میں جمع کر دیں سی تھری جی بھائی سی ون میں جمع کر دیں تھری ٹائم اور سی تھری جی اور سی ٹو میں جمع کر دیں سی تھری جی اچھا بھائی جن ڈیٹرمنٹس میں آپ کو رو آپریشن لگانے کی بھی اجازت ہے کالم آپریشن لگانے کی بھی اجازت ہے آپ کی مرضی ہے جو سا مرضی یوز کریں گے ناؤ سی ون میں جمع کر دیں تھری ٹائم اور سی تھری اور سی ٹو میں جمع کر دیں سی تھری جی وی گیٹ دس اب یہاں پہ ماننا تو بھائی اس کے ادھر ادھر جو کر لیں تو آپ نے سی تھری میں جمع کر دیا فور ٹائم آف سی ون بھائی سی تھری میں جمع کر دیا فور ٹائم آف سی ون پہلے کالم کو چار سے ضرب دے کے تیسرے کالم میں جمع کر دیا وی گیٹ زیرو سی اب بھائی جب زیرو زیرو کی طرح زیادہ ہو جائے سمجھے کہ وہ آسان ہو جاتے ہیں نو ایکسپینڈ فرام آر ون تو بھائی ون انٹو کیا ہوگا اس کو اس کے ساتھ پھر مائنس اس کو اس کے ساتھ تو مائنس ٹو ایٹی سکس آنسر آ جائے گا پھر مائنس ٹو ایٹی سکس آنسر آ جائے گا نو وی ہیو ڈسیزن بھائی تھری سیون فائیو ٹو ٹو فور ون ون مائنس ٹو زیرو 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 بھائی دیکھیں ایک جگہ پہ زیرو کی طرح زیادہ آلریڈی نظر آ رہی ہے بھائی ایک جگہ پہ زیرو کی طرح تین زیرو نظر آ رہے تو یہ زیادہ کمفرٹیبل ہے کہ اس کو یہاں پہ ہی ایکسپینڈ کر دیجیے بھائی یہاں پہ زیرو کی طرح تیسری رو میں تین زیرو ہیں جی تیسری رو میں تین زیرو تو اس کو ہم اسی طرح ڈیل کر دیتے ہیں جی ایکسپینڈ فرام رو تھری تیسری رو سے ایکسپینڈ کرتے مائنس ٹو آگے یہ ڈیٹرمنٹ آئے گا بھائی مائنس ٹو کو اوپر کے دائیں بائیں چھوڑ دیں تو باقی یہ لکھیں ناؤ آپ ذرا دیکھیں کہ بھائی جان یہ یہاں پہ ون ہے تو اوپر اوپر زیرو کر لیتے ہیں جی بھائی یہاں پہ ون ہے تو اوپر اوپر کیا کر لیں گے زیرو تک ویسے ڈکٹ بھی کھول لیں گے تو ٹھیک ہے لیکن ذرا زیرو ذرا زیادہ آ جائیں تو اس کو ذرا ہینڈل کرنا آسان ہے آر ون مائنس سیون ٹائم آف آر تھری بھائی تیسری رو کو منفی سات سے ضرب دے کے پہلی رو میں جمع کر دوں اور آر ٹو مائنس فور آر تھری کا مطلب ہے تیسری رو کو مائنس چار سے ضرب دے کے دوسری میں جمع کر دوں یا اس کا آر ون مائنس سیون آر تھری کا مطلب ہے تیسری رو کو سات سے ضرب دے کے پہلی رو میں ضرب کر دوں بھائی آر ٹو مائنس فور آر تھری کا مطلب ہے تیسری رو کو چار سے ملٹیپلائی کر کے دوسری رو میں تفریق کر دو یا مائنس سات سے ملٹیپلائی کر جمع کر دو ایک ہی بات ہے وی ہیو ہیئر زیرو زیرو ایکسپینڈ فرام سی ون ایکسپینڈ فرام سی ون تو زیرو مائنس زیرو پلس ون تو بھائی جن ون کے اوپر کی دائیں چھوڑ دیں وی ہیو دس اب اس کو اس کے ساتھ ضرب دیں دیکھیں بھائی اگر ٹو فورٹی پھر مائنس بھائی اس کو اس کے ساتھ ضرب دے دیں اگر ٹو ایٹی سکس بھائی دونوں کو ضرب دیں گے تو نائنٹی ٹو آ جائے گا بھائی دونوں کو ضرب دیں گے تو کیا گا نائنٹی ٹو جی